बहुत बार बच्चे खर्राटे लेते हैं और ये जनरली नाक और मुँह में जो मौजूद लिम्फ नोड स्ट्रक्चर्स एडिनॉइड और जो टॉन्सिल होते हैं, उनके बढ़ने के कारण होता है। इसके अलावा ये गले में इन्फेक्शन, अस्थमा और स्लीप एपनिया के कारण भी हो सकता है। अगर आपका बच्चा लगातार 1 हफ्ते तक खर्राटे ले रहा है, बहुत लाउड खर्राटे ले रहा है, मुँह खोलकर सो रहा है या सोने के दौरान हाँफ रहा है, तो ये स्लीप एपनिया के लक्षण हो सकते हैं। ऐसे में आपको डॉक्टर को दिखाना है। जो ओबीज़ बच्चे हैं या ओवरवेट बच्चे हैं, उनमें कंसंट्रेशन की भी प्रॉब्लम आती है, वो दिन भर थका-थका सा फ़ील करते हैं, उनको नींद आती है और कंसंट्रेशन में कमी देखी जा सकती है।